नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम आपको दिखाने वाले हैं पटना की नाइट लाइफ, जहां रात होते ही शहर एक अलग ही रंग में बदल जाता है। खाने पीने की चीज़ें और भी बहुत कुछ। अभी जो आप सामने मार्केट देख रहे हैं, ये है फ्लाईओवर से बाहर का नज़ारा। और चूँकि हम यहाँ पे कैब से जा रहे थे, तो आप देख सकते हैं लेफ़्ट साइड में जो नज़ारा आपको दिख रहा है काफ़ी शानदार दिख रहा है। कितना घनी आबादी है पटना की, वो आप यहाँ इस वीडियो से देख सकते हैं। पटना एक महानगर है, तो महानगर में तो ऐसी पॉपुलेशन आपको देखने को मिलेगी ही। ये जो सामने आपको दिख रहा है, ये है बिस्कुमान भवन, और ऊपर में आपको दिख रहा है लाइट हाउस कैफे। काफ़ी शानदार बना हुआ है। ये जो सामने आप देख रहे हैं, ये है पटना के गांधी मैदान के चारों तरफ जो एरिया होता है वहाँ का। और यहाँ पे बहुत सारे आपको फूड के आइटम्स आपको देखने को मिल जाएंगे। अलग अलग टाइप के आप फूड ट्राई कर सकते हैं। सिनेमा हॉल आपको सामने दिख रहा है, रीजेंट सिनेमा। और यहाँ पे मैंने क्रिस मूवी देखा हुआ था, तो मुझे इसे देख के याद आ गया। अगर हम बात करें स्ट्रीट फूड की, तो पटना में जो काफ़ी फेमस है, पहला नंबर पे तो लिट्टी चोखा ही है। उसके बाद यहाँ पे रोल, चाउमीन, मोमोज, ये सब भी काफ़ी फेमस है। ये जो सामने आप देख रहे हैं, ये है बागरगंज का मार्केट। इलेक्ट्रॉनिक आइटम के लिए ये काफ़ी फेमस है। यहाँ पे आप शॉपिंग कर सकते हैं, सही रेट पे भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। इस रोड पे आपको दोनों साइड सुनार की दुकान काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी, काफ़ी ज़्यादा। चलते चलते गला सूख रहा था, तो मैं यहाँ पे पिया एक गिलास लस्सी, और टेस्टी था ये। पटना की नाइट लाइफ सेफ और फ्रेंडली है, खासकर मेन मार्केट्स एरिया में। लेकिन हमेशा ध्यान रखें, क्राउडेड जगह पर अपने सामान का ध्यान रखें और लेट नाइट ट्रेवल सेफ तरीके से करें।
पटना में काफ़ी ऐसे मार्केट हैं जो फेमस है, जैसे कि डाक बंगला, फ्रेजर रोड, मौर्या कम्प्लेक्स और बोरिंग रोड मार्केट। बोरिंग रोड मार्केट जो है युवाओं के लिए काफ़ी फेमस जगह है। यहाँ पे आपको कैफ़े, स्ट्रीट फूड स्टॉल्स और ब्रांडेड स्टोर्स सब मिलेंगे। तो दोस्तों, ये था हमारा पटना का नाइट लाइफ का व्लॉग। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।